फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टू गेट नॉलेज। आज की ये वीडियो स्पेशली मेरे उन भाइयों के लिए जो बाइक चलाते हुए मोबाइल यूज़ करते हैं, ठीक है। और उनकी ज़रूरत भी होती है क्योंकि उन्होंने मैप को देखना होता है, क्योंकि कुछ भाइयों ने वो लगाई होती है क्रीम पे या उबर पे अपनी बाइक लगाई होती है, ठीक है। तो ये वीडियो स्पेशली उनके लिए है कि वो किस तरह अपनी मोबाइल को अपनी बाइक के ऊपर एडजस्ट कर सकते हैं मोबाइल हैंगर के थ्रू। और जुड़े रहिए हमारी वीडियो के साथ, देखते हैं किस तरह हम अपनी बाइक के ऊपर मोबाइल हैंगर यूज़ कर सकते हैं और उसको अटैच कर सकते हैं।